हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू आवर चैनल मास्टर सुभाष पुरी मैथ 100%। आज पढ़ा दशम श्रेणी ज्यामिति सादृश्य उत्तर टेस्ट एमसीक्यू 2024-25। ओके, लेट अस स्टार्ट। नंबर 1, दुईट समोच्चता विशिष्ट त्रिभुज क्षेत्रफल 32 वर्ग सेमी 88 वर्ग से अनुरूप भूमि अनुपात। देख, सम उच्चता दे बाहर कर भूमि भूमि अनुपात, ताले भूमि अनुपात हम कहते क्षेत्रफल बै क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बै क्षेत्रफल, ताले 32 सेंटीमीटर स्क्वायर बै 48 सेंटीमीटर स्क्वायर, सेंटीमीटर स्क्वायर सेंटीमीटर स्क्वायर कटिगला, 16 काटले 2, 16 काटले 3, 2/3 बुझेगा। जो समोच्चता विशिष्ट क्षेत्रफल 32 सेंटीमीटर 88 सेंटीमीटर अनुरूप भूमि आसो क्षेत्रफल बै क्षेत्रफल 2/3 दुईट त्रिभुज भूमि अनुपात अनुरूप उच्चतर अनुपात से प्रतिलोमी हेले त्रिभुजोदय संपर्क। प्रश्न देला दुईटी त्रिभुज दुईटी भूमि अनुपात देख ए बी सी पी क्यू आर उच्चता एच डी पी एम उच्चता। प्रश्न देला एटा बी एटा एच, एटा बी आर एटा एच, बुझेर ना बुझेला हला, एटा भूमि आर भूमिटा जति सेंटीमीटर हबो आर उच्चतारा से आर उच्चता जति आर भूमिटा सेति सेंटीमीटर सांख्यिक मानता से समान आसीबो आर भूमि सहित आर उच्चता आर उच्चता सहित आर भूमि। ताहले प्रश्न देला त्रिभुज संपर्क, संपर्क देखा आर क्षेत्रफल आस हाफ गुणन भूमि गुणन उच्चता, आर क्षेत्रफल हाफ गुणन भूमि गुणन उच्चता, दिटा कौन है सामान है संपर्क देखले त्रिभुज संपर्क, संपर्क सम क्षेत्रफल विशिष्ट हम कौन हम सम क्षेत्रफल विशिष्ट है कौन हम सम क्षेत्रफल आसा सम क्षेत्रफल उत्तर आस सम क्षेत्रफल बुझेगा। से कहते त्रिभुज भूमि अनुपात से मानकर उच्चतर अनुपात प्रतिलोमी कौन हम प्रतिलोमी प्रतिलोमी उल्टा है आर भूमि आर उच्चता सहित सामान आर उच्चता आर भूमि सहित सामान है क्षेत्रफल कौन संपर्क क्षेत्रफल सामान आस हाफ भूमि गुण उच्चता हाफ भूमि गुण उच्चता सामान आसला। नेक्स्ट 3, गत चित्र रे ए एक्स वाई बी सी डी हला गत चित्र एक्स वाई समांतर बी सी, एक्स वाई समांतर बी सी, एक्स वाई समांतर बीसी कंडीशन देला 2BD इक्वल 2BD इक्वल 3DC तबे ADC और BC त्रिभुज क्षेत्रफल ADC त्रिभुज विभक्त ABC त्रिभुज क्षेत्रफल ABC त्रिभुज क्षेत्र हला ADC त्रिभुज एरिया बाय एरिया देखो एक्स वाई समांतर बीसी BD बाय DC इक्वल 3/2 हला डीसी पटे बड़े गुणन अच्छी हरण होगा गुणन अच्छी हरण BD है 3 BD है 3
ডিসি কেতে হেলা দুই হেলা তাহলে এডিসি ত্রিভুজর ক্ষেত্রফল এডিসি ত্রিভুজর ক্ষেত্রফল কেতে আসব ভূমি কেতে কারণ দুইটা কো সমান্তর মানে উচ্চতা সমান আসব কেতে আসব দুই ভূমি বাই ভূমি ডিসি কারণ যেহেতু এক্সাই সমান্তর বিসি দেইছি উচ্চতা দুইটা সমান আসব তাহলে ক্ষেত্রফলর অনুপাত কোন ভূমি বাই ভূমি তাহলে এডিসির ভূমি কেতে আসল ডিসি ডিসি কেতে হেলা দুই এবিসি কেতে হেলা তাহলে এবিসি তো বিসি বারটা কেতে হেগলা দুই তিন পাঁচ দুই এই পাঁচ উত্তর আসবে দুই অনুপাত পাঁচ দুই অনুপাত পাঁচ এডিসি ত্রিভুজর ক্ষেত্রফল ব্যক্ত এবিসি ত্রিভুজর ক্ষেত্রফল আসবে দুই অনুপাত পাঁচ নেক্সট নম্বর ফোর দত্ত চিত্রে চিত্র অঙ্কন করে সি পি কিউ দত্ত চিত্রে পি কিউ ত্রিভুজ এবিসি এবিএসি মধ্য বিন্দু পি কিউ হচ্ছে মধ্য বিন্দু এবিসি তুমি পি কিউ সামনে এবিসি এবি আউ এসি র মধ্য বিন্দু পি ও কিউ এবি ও এসি র মধ্য বিন্দু প্রশ্ন আছে পি ও কিউ এবি ও এসি র মধ্য বিন্দু মধ্য বিন্দু হলে ত্রিভুজ এ পি কিউ ত্রিভুজ এপিকিউ যে এপিকিউ কাহা সহিত সমান এপিকিউ র এরিয়া ইজিকাল টু ড্যাশ কা এরিয়া সহিত সমান হেলা এপিকিউ ত্রিভুজ এপিকিউ কাহা সহিত সমান ক্ষেত্রফল বিশিষ্ট দেখ এপিকিউ দুইটা কো মধ্যবিন্দু মধ্যবিন্দু হলে কোন হব ভূমি বাই ভূমি আসিব না নাই হলে ক্ষেত্রফল সমান আসিব এপিকিউ এপিকিউ হলে কে আসিব এটা আসিব পি কিউ বি হেলা আর কে আসিব পি কিউ সি সে দেইছি পি কিউ সি পি কিউ সি এই ত্রিভুজ আর আসিব কোনটে পি বি কিউ পি বি এই ত্রিভুজের ক্ষেত্রফল সহ সমান আসিব এটা উপাদ্রে পড়িছে হেলা যদি এই দুইটা মধ্যবিন্দু হেলা পি কিউ সমান্তর বিসি হেলা তাহলে এ পি কিউ ত্রিভুজর ক্ষেত্রফল সহিত আসবে কাহা সহিত এইটাকে সমান আসবে কোটা পি বি কিউ ত্রিভুজ আসব কারণ উচ্চতা দুইটা সমান ভূমি বাই ভূমি আসব তাহলে এরিয়া এ পি কিউ এরিয়া সহিত কি আসব পি কিউ সি পি ত্রিভুজ ক্ষেত্র এরিয়া কাহা সহিত সমান আসবে ত্রিভুজ পি বি পি কিউ সি পি কিউ সি ও পি বি কিউ পি বি কিউ পি বি কিউ হেলা এ দুইটা ক্ষেত্রফল এই ত্রিভুজর ক্ষেত্রফল সহিত কো ত্রিভুজ সমান আসিব যেটা ভূমি আছে এটা ভূমি আছে তাহলে এইটা আসিব পি বি কিউ আর কি আসিব পি কিউ সি আস এই দুইটা ত্রিভুজ ক্ষেত্রফল কো আসিব এ পি কিউ সহিত সমান আসিব বুঝেলা কারণ দুইটা বুঝেলা তো ঠিক আছে নেক্সট ফাইভ পাঁচ নম্বর দত্ত চিত্র এবি সমান এসি দত্ত চিত্রে এ বি সি পি কি দত্ত চিত্রে এবি সমান এসি পি কু প্যারালাল বিসি এবি সমান আসি পি কিউ প্যারালাল বিসি হেলা তাহলে এ পি কিউ ত্রিভুজ ত্রিভুজ এ পি কিউ এ পি কিউ
एपिक्यू बीपिक्यू क्षेत्रफल अनुपात बीपिक्यू बीपिक्यू एरिया एरिया बाय एरिया हला देखो एबी समान एसी दिटा को समान ए दिटा को कोन अछि समांतर अछि ताले ए पी क्यू बाय बी पी क्यू बाय बी पी क्यू हला ए पी क्यू बाय बी पी क्यू ए तो बुझ क्षेत्रफल कोन हो भूमि बाय भूमि जे भूमि बाय भूमि ताले के आसे एपी बाय बीपी हला ना बुझे पाइलनि एपी बाय बीपी किंतु एपी बाय बीपी कोन अछि हमर ऑप्शन जहाँ से देखा पड़ो हला एपी क्यू त्रिभुज ए पी क्यू त्रिभुज बी पी क्यू त्रिभुज बी पी क्यू त्रिभुज हला से देखि क्षेत्रफल अनुपात कौन भूमि बाय भूमि आमर एपी बाय बीपी ना अच्छे कौटे भूमि के बी क्यू बाय बीसी बीपी क्यू हाँ ठीक अच्छे एपी क्यू त्रिभुज बीपी क्यू त्रिभुज क्षेत्रफल अनुपात का सहित सामान नुह का सहित सामान नुह दे कौन दे प्रश्न नुह दे देख ऑप्शन गुडाक सब जगह ठीक आसूच कौट आस पी क्यू क्यू बाई बीसी से कहते नुहे हला ए पी क्यू त्रिभुज बी पी क्यू त्रिभुज क्षेत्रफल हम एपी बाय बीपी हम यहाँ बुझेगा तेणुक ए पी क्यू त्रिभुज बी पी क्यू त्रिभुज रही सहित हम ना पी क्यू बाय बीसी आ सहित हम ना बुझेगा कारण भूमि आ उच्चता आसुना ए पी क्यू त्रिभुज यहाँ हम कारण भूमि किंबा उच्चता आसुना तेणुक हम ए क्यू बाय क्यू सी हो पार कारण ए बी समान एसी थी ए क्यू बाय क्यू सी हो पार कि हबनी कौटा यहाँ हम बुझेला नेक्स्ट सिक्स पी क्यू आर एस पी क्यू आर एस के एल एम एन के एल एम एन पी क्यू आर एस के एल एम एन पी समान पी क्यू समान क्यू आर समान आर एस के इक्वल के एल इक्वल एल एम इक्वल एम एन दत्त अच्छी है बुझेगा ये सब सामान ये सब सामान से देइछि हेले एपी पी एपी ओ पी एस रो अनुपात एपी बाय पी एस एपी बाय पी एस का सहित समान नुह एपी बाय पी एस एपी बाय पी एस एपी बाय पी एस तले एटा हला तले एपी बाय पी एस इज इक्वल टू एपी केते हला 1 पीएस के तला 1 2 3 ए 1 बाय 3 तले कोटा 1 बाय 3 से तो समान हबो बुझेला तो ऑप्शन देखि करबो पड़ो एटा तो के एन बाय 1 एटा हबो के एन देखो के एन 1 2 3 हला एक एटा उल्टा हो जाय एटा 3 बाय 1 तो एई अनुपात ता हबो एपी बाय पीएस तो ए अनुपात रा हबो ना ही और एपी बाय पीएस जो 1 बाय 3 3 बाय 1 हो ना सब ऑप्शन ना को हबो हला आ सब ऑप्शन ना को 1 बाय 3 हो नेक्स्ट साते
एबीसी त्रिभुज रे एक्स वाई समांतर बीसी, ए बी सी त्रिभुज रे, ए बी सी त्रिभुज रे, ए बी सी त्रिभुज रे, एबीसी त्रिभुज रे एक्स वाई समांतर बीसी, एक्स वाई समांतर बीसी हला आ कोन देला एक्स वाई एक्स वाई एक्स वाई एबी ओ एसी को यथाक्रमे दुई अनुपात तीन रे बहिर्विभक्त करे, बहिर्विभक्त करे हला बहिर्विभक्त करे जपर बी ए एक्स सी ए वाई सी ए वाई प्रश्न दला ए बी ओ एक्स अनुपात ए बी आउ ए एक्स देखो चित्रटा पिले एमिति हम बहिर्विभक्त कर हला एक्स वाई हला एक्स वाई समांतर बीसी एक्स वाई ए बी एस सी को यथाक्रमे दुई अनुपात एटा एक्स एटा वाई बुझेला चित्रटा एमिति हम बी ए एक्स बी ए एक्स सी ए वाई सी ए वाई कौन दिला देख एक्स वाई ए बी ओ एस सी की दुई अनुपात तीन रे बहिर्भक्त करे ए बी वाई एक्स मूल्य के देख जो दुई बै तीन अर्थ है दुई बै तीन अर्थ है ए एक्स बाई बी एक्स इक्वल दुई बै तीन अर्थ है ए एक्स के दुई बी एक्स के बी एक्स है तीन यदि एटा दुई पड़ेगा ए बी के हम ना बुझे ना बुझे बी एक्स है तीन बी एक्स है तीन एक्स पड़ा ए बी के ए बी हम एक ए बी हम एक है ए बी के एक प्रश्न देला ए बी बाई एक्स ए बी रूल्य के एक एक्स मूल्य के दुई आंसर हम एक अनुपात दुई ए प्रश्न आम एया पाइबा एक्स बाय बी एक्स इक्वल दुई बाय तीन दुई बाय तीन बुझिपारल तो ठीक अच्छे लेख नेक्स्ट आठ आठ नंबर क्वेश्चन देला चित्र कर दबा एल वन एल टू एल थ्री एल वन एल टू एल थ्री ए बी ए बी सी डी एफ डी एफ एल वन समांतर एल वन समांतर एल टू समांतर एल थ्री एल वन समांतर एल टू समांतर एल थ्री एल टी वन टी टू यार छेदक टी वन टी टू यार छेदक ए बी सी डी एफ छेदक होती दत्त दे प्रश्न कर देती ए बी वाई एस सी ए बी वाई एस सी इज इक्वल वन बाय टू डी डी एफ देला नाइन डीएफ देला नाइन ईएफ कते ईएफ कते देखो एबी बाय एससी एबी हला एक एससी हला दुई तामाने एबी एक एबीसी भी एक बुझेला ना बुझेला
एबि बाय एसी 1 बाय 2 एबि हला 1 एसी हला 2 ताले 1 पडले एबि बीसी के तब 1 क्लियर ताहाले यदि एबि बाय बीसी हला 1 बाय 2 एपटा आसो डी बाय ईएफपी 1 बाय 2 शिव हला ताले एबि बाय एसी इक्वल 1 बाय 2 पर डीई डीई बाय डीएफ है डीएफ कहते से 1 बाय 2 आसीबो बुझेला एबी बाय एसी 1 बाय 2 रे डी बाय डीआई डीएफ हो 1 बाय 2 प्रश्न देला ताहले डीएफ देला 9 डीएफ देला कहते 9 हला डीएफ देला 9 डीएफ देला कहते 9 हला ताले प्रश्न देछि डीएफ देला 9 डीएफ 9 देले डीई कहते डी कहते तारे डीएफ के तला दुई गुण तले दुई गुण बुझत के 2x हला कहते नाइन x के तब 9/2 = 4.5 तले डी हब कहते 4.5 कारण डी इक्वल ईएफ हब डीएफ हला 9 तले डी के तब तार अर्धा डीएफ हला 2x 2x हला 9 x के तब 4.5 हला तले तब 4.5 एटा जते के एटा से ए बी बाय बी सी समान है सिंदे डी ई बाय ई एफ समान हबो तले टोटल ला दिजे 9 दे छे एटा तार अर्धा हबो 4.5 हला ये 4.5 ये भी 4.5 ई एफ केते ई एफ भी 4.5 जहा दो जो प्रश्न ये 4.5 ये 5 नेक्स्ट नौ नंबर एबीसी ए बी सी डी ई एफ एल वन एल टू एल थ्री टी वन टी टू एल वन समांतर एल टू समांतर एल थ्री हला नौ नंबर एल वन समांतर एल टू समांतर एल थ्री टी वन टी टू से मानको ए बी सी डी एफ ने छेद करते प्रश्न देला ए बी समान बी ई एबी समान बी एडी देला 8 एडी देला 8 बी देला 15 बी देला 15 सीएफ कहते देखो एबी समान बी एबी समान बी ए बाहु को बाहु समान बी ई देला 15 ये ला 15 ये भी हम 15 गला आ कोन देला एडी देला 8 एडी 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 देला 8 बी देला 15 बी देला 15 सीएफ केते सीएफ केते ए बी सी सीएफ केते सीएफ केते बुझला एडी 8 बी देला 15 सीएफ केते ताले सूत्र रहला डी सूत्र हो जे बी इक्वल मध्यटा मध्यटा हो ए डी प्लस ई एफ बाय एटा हला सूत्र हला हां ए पी रो एम सूत्रटा जेटा मध्यटा त बी इक्वल ए डी प्लस ई एफ बाय बी इक्वल ए डी प्लस सी एफ सी एटा सी सॉरी सी हला बी इक्वल एडी प्लस सीएफ बाय 2 बी रे मूल्य देला 15 एडी रे मूल्य देला 8 प्लस सीएफ रे मान बाहरिबो बाय 2 तले सीएफ 15 2 गुणे 30 प्लस 8 आरो टोटल माइनस 8 38 होला 22 सीएफ आसीबो 22 एडा सी you
नेक्स्ट 10 नंबर नेक्स्ट नंबर 10 दत्तचित्र रे एल वन एल टू एल थ्री ए बी सी ए बी सी पी क्यू आर पी क्यू आर एल वन समांतर एल वन समांतर एल टू समांतर एल थ्री टी वन टी टू यार छेदक प्रश्न देला टी वन टी टू से मानको ए बी सी पी क्यू आर बिंदु रे छेद करुछंती ए बी समान बी सी आ कोन देला दत्त ए बी समान बी सी ए बी समान बी सी ए पी समान 18 ए पी समान 18 बी क्यू समान 2 बी क्यू समान 2 आर सी केते देखो ए बी समान बी सी ए बी समान बी सी हला ए बी समान बी सी एबी समान बीसी ले देखो एपी देला 18 एपी देला 18 बीक्यू देला 2 बीक्यू देला 2 आरसी केते आरसी केते से मध्य पद एटा मध्य हला तो मध्यटा ताले केमदि बाहरबो देखो बीक्यू इज सूत्र हला बीक्यू इज इक्वल टू एपी माइनस आरसी बाय 2 एटा हो सूत्र बीक्यू केते अछि 2 एपी केते अछि 18 माइनस आरसी बाय 2 बाहरी आरसी तले आरसी केते हबो 2 दुगुणे 4 प्लस 18 इज इक्वल टू केते आछु 2 दुगुणे 4 इज इक्वल 18 माइनस आरसी माइनस आरसी आसरा माइनस से बर प्लस आसीबो आरसी इज इक्वल 18 माइनस 4 इज इक्वल 18 4 गेले केते हो 14 दस नंबर आंसर आसो 14 बुझेगा एटा सूत्र बी की जो लेफ्टी माइनस आरसी बाय 2 तार मूल्य बसे तो समान आरसी बाहर जीव नेक्स्ट 11 दत्त चित्र रे ए बी सी डी डी ए ई डी इक्वल ए बी सी ए डी इक्वल ए बी सी ताले डीईसी दत्तचित्र एईडी समान एबीसी एईडी समान एसीडी ले डीईसी कहा सहित तो समान देखो एईडी एईडी एटा ए करना दवा इक्वल एबीसी एटा ए कर दवा ताले ए डी ई त्रिभुजर एक कोण सहित ए बी सी रे कोण समान बुझेला देखो ताले ए डी ई त्रिभुजटा दुई कोण आ ए बी सी त्रिभुज एटा भी दुई माने कॉमन कोण क्लियर ताहाले ए डी ई त्रिभुज दुईटा कोण सहित ए बी सी रो दुईटा कोण समान से प्रश्न कहू जे डी ई सी हला बुझला तो आर एक को एटा एक ताले बताने ए डी ई त्रिभुज ए बी सी त्रिभुज कोण हैला सदृश हैला ताले ए डी रो अवशिष्ट कोण 3 ताले ए बी सी रो 3 कोण कोटा एटा
भुज ए बी भुज सदृश हो गला हला ताले एक दुई तीन हाँ तीन दुई एक हौ डी ए त्रिभुज डी ए त्रिभुज सदृश तीन दुई एक आर तीन दुई एक तीन दुई एक सी ए बी त्रिभुज कौन है सदृश हो गला प्रश्न डी सी देख ए कौन एटा बहिस्त कौन ए बहिस्त कोण रो मूल्य अंतरस्थ दूर अति कोण दूर परिमाण समस्त संगे समान डी सी कोण ए तुमरे टा बहिस्त हले के 2 आउ 3 2 आउ 3 2 आउ 3 2 कोणटा केते हला 1 3 कोण सहित के समान 3 कोण ए प्लस सी हबो ए प्लस सी आसला आंसर आसो ए प्लस बुझेला ए बहिस्त कोण सहित अंतरस्थ दूर अति कोण संगे समान ए कोण 2 प्लस 3 दुई कोण मूल्य केला ए है तीन कोण जाके अप्सन ना तार तेज कौन ये लिखा सी लिखा हे मैं एक कोण सामान आंसर आस ए प्लस सी नेक्स्ट बार नेक्स्ट नंबर बार पी क्यू आर एस बस बार नंबर दत्त पी देला पचास पी देला पचास पी देला पचास पीटीएस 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 समान पी क्यू आर पी क्यू आर दिटा कौन सामान पंसठी ये पंसठी ये भी पंसठ ये पंसठी ये पंसठ पी एस दे आठ पीएस पीएस आठ देख ये पचास ये पंसठ पचास पंसठ बुझेगा आमर ये कौनटा के पंसठी हम मैंने पंसठी पंसठी के शहे तीस पचास अशी कारण पी एस तीन कौन समस्या अशी ये पचास दे ये पंसठ दे पचास प्लस पंसठ के पाँच शहे पंदर तेत पंसठ है ये सम दिवाहित भुज हो गला समय ये आठ है पीटी भी आठ यहाँ आठ है पीटी भी आठ हे क्लीअर देन अच्छा पी क्यू आर त्रिभुज यहाँ पचास ये पंसठ यहाँ भी पंसठ हे ताले बर्तमान पी एस टी सम्बन्धी भाव त्रिभुज पी क्यू आर भी सम्बन्धी भाव त्रिभुज बुझे ताले पी एस टी सम्बन्धी भाव त्रिभुज सम्बन्धी भाव त्रिभुज सम्बन्धी भाव त्रिभुज पी क्यू आर सम्बन्धी भाव त्रिभुज सम्बन्धी भाव त्रिभुज प्रश्न देला पी एस है आठ ताले पीटी आठ पाइले ताले टीआर सिक्स टीआर टीआर है सिक्स टीआर सिक्स है पीआर केते पीआर पीआर है आठ प्लस छ चौदह आठ छ चौदह नेक्स्ट नंबर तेरह खेल बुझल नेक्स्ट नंबर तेरह के एल त्रिभुज के एल एन के एल एन पी क्यू बुझे के एल एम रे एल समान एम दत्त देची एल समान एम तेरह नंबर के एल एम त्रिभुज एल समान एम पी क्यू समांतर बी सी पी क्यू समांतर बी सी पी एल इज इक्वल टू वन बाय फोर के एम पी एल इज इक्वल वन बाय फोर के एम क्यू एम देला सिक्स क्यू एम है सिक्स के एल कैसे
एल समान एम ए दिटा तो समान एक एक ए दिटा समान ताले के एल एम संबंधी भाव त्रिभुज हो गला फास्ट रो एम पाइबा ताले के एल एम संबंधी भाव त्रिभुज सम द्विबाहु त्रिभुज अर्थात के एल के एल इक्वल के एल देन पी क्यू समांतर बी सी एटा बेटा समांतर एटा बेटा समांतर हेले ए कोण को ए कोण समान आरो ए कोण के कोण समान ताले ई ए भी दीटा को समान हे गला कारण एटा समांतर हेले ए कोण को ए कोण समान आसीओ कोणे अनुरूप ताले ए दीरा को कोण समान ए कोण को एटा भी एक को 2 समान आसे एक को 2 समान आर एक को 2 आसे ताले ओता के पी क्यू भी कोण हे गला हम पाइले सेकंड इयर को पाइले के पी क्यू संबंधी बा त्रिभुज ताले के पी इक्वल के क्यू के पी इक्वल के क्यू हला से प्रश्न लेछि ताले कोन पी एल इज इक्वल 1/4 के क्यू एम देला 6 क्यू एम क्यू एम क्यू एम हला 6 क्यू एम हला 6 क्यू एम हला 6 आ कोन देला पी एल इज इक्वल 1/4 पी एल इज इक्वल 1/4 के ताले पी बाय एल P by L is P by L by K M is equal to 1/4. K M टा गुणन अछि एपटा गुणन अछि हरण होला P L by K M is equal to 1/4. न होले अबे एमिति कर दे गुणि दियो 4PL is equal to K M. बस K M is equal to 4PL. आसिला K M हला K M के एम इक्वल 4PL PL हला ताले एटा देले 6 एटा दिटा को कोण समान ए कोण को कोण समान ताले एटा 6 हेले एटा भी 6 हबो एटा भी 6 हबो एटा 6 हेले एटा भी 6 हबो बुझला ना बुझला हला ताले प्रश्न दे छी कोण के एल केते के हला एटा 6 हेले एटा भी 6 हबो 4PL इज इक्वल टू 6KM 6KM के एम पीएल के तेला 6 पीएल हला 6 तले 4 गुणन 6 इज इक्वल टू केएम हला 24 केएम के तेला 24 केएम 24 केएम 24 केएम इक्वल केएल केएल इक्वल के समझ जाय तू बुझो केएम 24 हला केएल भी 24 हबो केएल भी 24 हबो 13 नंबर आंसर हला 13 नंबर आंसर 24 हब क्लियर नेक्स्ट 14 14 नंबर एबीसी त्रिभुज रे एबीसी त्रिभुज पीआर पीआर एबीसी त्रिभुज बी कोण 90 डिग्री पी होचे एबी रो मध्य बिंदु एपी इक्वल एबी पी होचे मध्य बी 90 डिग्री पीआर समांतर बीसी पीआर समांतर बीसी एटा एटा समांतर एटा दे मध्य बिंदु आर भी मध्य बिंदु हबो आर भी मध्य बिंदु हबो हला यदि एपी इक्वल बीपी हला अब एटा सम एपी इक्वल बीपी एटा समांतर हला ताले एआर इक्वल आरसी हबो बुझला ताले प्रश्न दे छी एआर केते एआर केते एआर केते एआर केते प्रश्न छाड़ जाए पिले एबी हबो 12 एबी 12 बीसी हला 5 एटा प्रश्न दत्त छाड़ जाए एबी हला 12 बीसी हला 5 ताल एसी के तब एसी हला कोन 12 स्क्वायर प्लस 5 रो स्क्वायर रूट ओवर 144251169 इक्वल के तला 13 इक्वल 13 एसी हला 13 एसी हला 13 ए आर ए आर हम 13/2 6.5
पांच हाँ बुझला तो कारण एटा जो मध्य बिंदु है गोटे समान आर बी एस सी मध्य बिंदु ताहले एससी के तो ए छाड़ जाइए प्रश्न ना बीच गोल बार बी सी पांच दसटा ना कहले भी जाइए एससी तेरह ए आर के छ दशमिक पांच हम बुझिपाल लेख नेक्स्ट नंबर पंदर दत्त चित्र रे पी क्यू आर टी एम एन एस एम एन यथाक्रमे पी क्यू क्यू आर र मध्य बिंदु दत्त अच्छे क्यूएन इज इक्वल टू एन आर क्यू एन इक्वल एन आर क्यू एम इज इक्वल टू एम पी पी एस है एम एन यथाक्रमे एम एन एम एन यथाक्रमे क्यू आर क्यू पी रध्यम अर्थ क्यू एन इक्वल एन आर क्यू एम इज इक्वल टू एम पी एट दत्त दे कौन दे पीआर उपस्थित एक बिंदु जब पीएस अनुपात एसआर पीएस बाय एसआर इक्वल थ्री बाय टू थ्री बाय टू क्यूटी प्रश्न देला क्यूटी क्यूटी अनुपात क्यूटी अनुपात टीएस के क्यूटी अनुपात टीएस के देख एम ए पी क्यू आर त्रिभुज रे एम आउ एन देला क्यू आर मध्य बिंदु क्यू एफ क्यू पी मध्य बिंदु एम हेला ताहले कौन हेला एम एन समांतर एम एन समांतर पी आर हेला एन जदि क्यू आर मध्य बिंदु क्यू पी मध्य एम हेला ताहले एम एन समांतर कौन पी आर ताले ए त्रिभुज रे सेमदी ताले टीएन समांतर एसआर भी हब टीएन समांतर एसआर भी हब हला ताले क्यूएसआर त्रिभुज रे क्यूएसआर त्रिभुज रे क्यूएन बाय एनआर इक्वल क्यूपी बाय टीएस क्यूटी बाय टीएस इज इक्वल टू केतावो क्यूएन बाय एनआर केते दिटा को एटा मध्य बिंदु एटा ताले क्यूएन बाय एनआर कोन छि क्यूएन बाय समान अछि ताले क्यूएन एन केतो 1 बाय 1 ताले क्यूटी बाय टीएस केतो 1 बाय 1 इज इक्वल 1 अनुपात 1 क्यूटी अनुपात टीएस हो केते 1 अनुपात 1 आरो मूल्य किसे दरकार नथिला एटा खाली पिला भूल करिया को देछि आरो आवश्यकता किसे नथिला